हमने आपको स्क्रीन साफ करके दिखाना है, बगैर मशीनों के, बगैर बाफल के पास जाकर हमने सेंसर साफ कराना, ये कोई काम नहीं करना। आज हमने दुकान पे बैठ कर, घर में बैठ के हम उसको खुद सेंसर साफ कर सकते हैं। आप कंडीशन चेक कर लें पहले इसकी, फिर हम अगली बात करते हैं। कंडीशन आप बिल्कुल चेक कर लें, आगे से देख लें, पीछे से देख लें, जैसे मर्जी करके देख लें आप। हमें सिर्फ 10 रुपये 20 रुपये के अंदर मुकम्मल सेंसर हमारा नहीं हो जाएगा। बगैर किसी दुकानदार के पास जाके हम साफ करें, हम घर बैठे खुद ही कर सकते हैं। हमें क्या चीज़ चाहिए, सबसे पहले हमें, ये मैंने दुकान पे खुद बनाई है, इसको जंगाल पाउडर कहते हैं, ठीक है। एक हमने ये रखना है, एक हमने रखना ये कुछ हमें लेनी है, कपड़ा और हमें पानी है, थोड़ा सामान चाहिए, मुझे 3-4 चीज़ें चाहिए हमें, ठीक है। और उसको साफ़ करने का तरीका कैसे है, जब हम मुकम्मल सेंसर साफ होने लगे, हम गैस मशीन की आप खुद चेक कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपने मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर सब्सक्राइब सबसे पहले जाए करना है, लाइक शेयर, अगला मुझे वीडियो बनाने की आइडिया है, कौन सी वीडियो बनाओ, कमेंट एरिया बढ़ रहे हैं आप, तो आपकी सपोर्ट की जरूरत मुझे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जो मैंने इसका फॉर्मूला लगाया साफ होने वाला, ये आप देख चेक करें। एक प्लेट ले लेनी है, ठीक है। अब हमें ये कपड़ा कोई भी आप ले सकते हैं, इसको हमने पानी है, कोई भी चीज़ नहीं है, चेक कर सकते हैं आप, ये पानी है। अब हम इसको हल्का गीला करना है, ठीक है। ये गीला करके हमें ये जो पाउडर है ये अब मारना है। अब हम इसको चेक करना है कैसे हो रहा है। ये देखिए अभी फिलहाल हम इतना किया, आपको सैंपल चेक कराते हैं, करिए जरा अच्छी तरह साफ कर लें, अच्छी तरह साफ कर लें, या हल्का सा आपको साफ हो चेक कराना है क्या कंडीशन आई है बस, फिर बाकी सारा करते हैं। निकाली है, अब हमने दोबारा कपड़ा पकड़ना है, हल्का सा काट लेना है। अब हमें सूखा मारना है, यार क्या करें, ये आप क्या करें, ये इधर उधर का चेक कर लें आपको भी, यार मुकम्मल सेंसर आपको 10 से 20 रुपये का मुकम्मल साफ होएगा। बस ऐसे करना है, एंड तक आपने जरूर वीडियो देखनी है, और वीडियो देखने तब मज़ा आएगा जब आप मुझे लाइक करोगे, ठीक है, मुझे पता चलेगा हम। यहाँ पे हमारा कुची का काम है, यहाँ पे हमारा कुची का काम है, गिली करनी है, यहाँ पे करनी है, क्या करते हैं सर, चेक करें हम तो गाल उतर है, ये चेक कर सकते हैं, चेक करें। कमाल कुची का काम ज़्यादा है, जो मैंने दुकान पे घर में बैठ के ये मैंने पाउडर बनाया है, इसलिए ये मैंने इसमें मेरी मेहनत बड़ी होती है, तो अगर वीडियो देख रहे हैं मेरे भाई मेरी बहनों, हमें वीडियो को लाइक जरूर करना हमें, ठीक है। ये मैं सिर्फ बाबा आपके लिए कह रहा हूँ, एंड तक वीडियो जरूर देखनी है हमें। करें या पानी की कंडीशन चेक करें जरा, चेक करें, ये सारा गांव जंगाल जो सब जरा, तो आप परेशान हो गए मेरी नहीं गाड़ी है, इसको जंगाल लग गया कैसे करना है। अब ये पहले हमने इसको कपड़े से मारना है, अब जो जंगाल का काम उसका ये काम है।
मैंने किया बेशक आप खुद ही कर सकते हैं। अपने तो फाइनल लुक हम चेक करते हैं, इससे पहले हम हल्का सा डेमो चेक करते हैं साफ कैसे होता है। साफ है ये देखिए, बस कपड़ा नहीं अभी मारना, भी मारना है देखा रही बड़े जरा ये जरा देखिए। अब हमने मुकम्मल साफ करते हैं, पर साफ किया अब हमने सुबह जो कौन से पाउडर से जो साफ किया वही पाउडर से मुकम्मल साफ करना है। चेक करें ये भी कपड़ा मगना साफ और पाउडर कराना है, पूरे कपड़े छिड़क कराना है, ठीक है अच्छी तरह। हम चेक करें अब चलो बदलिए जरा ले अब हम मुकम्मल फाइनल लुक लगा के मुकम्मल सब करके फिर हम आपसे मिलते हैं। हम मुकम्मल हमने मुकम्मल साफ कर दिया, हम सामने चेक किया और फाइनल लुक आ गई उसकी। अब हम आपको चेक करा लुक कैसे निकली है, तो उससे पहले खाना चेक करें आप कितनी मेहनत हुई है, ठीक है। इस मेहनत की वजह से आप मुझे लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना है, आने वाली वीडियो भी मैं आपको चेक कराना है। तो मैं आपको चेक करूँगा सेंसर कैसा है लुक निकला, तो आपको फाइनल लुक चेक करते हैं, ठीक है। तो जैन आया ही आ रहे आया इधर पे क्या है मेरे में मैं कर दो या चेक करें इधर है बाकी सर लोग चेक करें बात। गाड़ी भी अब आपको गाड़ी भी चेक करते हैं कौन सी कितनी पुरानी गाड़ी है, चेक करें 15 मॉडल है 2015 मॉडल, ठीक है। ऐसा सेंसर दिखाएं, इसका सेंसर खोला है, सेंसर लगा तो नहीं हुआ, चेक करें ये सेंसर इसका ही है। चल अब आपने मुकम्मल वीडियो देख लिया, अब आप हमें दें इजाज़त, तो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, शुक्रिया।